हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल जस्ट यू रिपेयर। दोस्तों, आज मेरे पास ये सेट है, ये सैमसंग का J56 है। दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि इसका स्पीकर जो है, रिंगर जो है वो मतलब बहुत झरझरा रहा है, साउंड बहुत कम है। तो आइए हम इसका स्पीकर चेक करते हैं। तो गाना तो मैं बजा नहीं सकता, गाना बजाने से ये कॉपीराइट हो जाएगा। तो मैं इसका जो म्यूज़िक है यहाँ से स्पीकर चेक करता हूँ। देखिए दोस्तों, ये साउंड बिल्कुल इसका जो है कम भी है और झरझरा रहा है। ठीक है, तो आइए इसका सॉल्यूशन करते हैं। कैसे करते हैं देखते हैं। तो इसको खोलते हैं। कस्टमर ने कहा है कि उसने किसी और दुकानदार को दिया था, तो उसने इसमें दूसरा स्पीकर लगा के देखा, 3-4 स्पीकर लगाया, लेकिन सब सारा वैसे ही आवाज़ कर रहा है। तो दोस्तों, इसमें भी एक ट्रिक है। दोस्तों, ये मैं बताने जा रहा हूँ आप लोगों को। इसमें स्पीकर कभी भी, कोई भी फ़ोन का स्पीकर आपका ख़राब होता है या झरझरा रहा है, बंद हो जाए तो अलग बात है, अगर वो फट रहा है आवाज़ उसका, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं। सिंपली मैं बताता हूँ उसका उपाय क्या है। इसमें मैं कुछ नहीं करने वाला। पहले तो इसका नट खोल लेता हूँ मैं। इसका नट खोल दिया। स्पीकर में आवाज़ बहुत कम है। दोस्तों, इस ट्रिक को देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस फ़ोन को अगर देख के आप बहुत सारे फ़ोन और भी ठीक कर सकते हैं। जो स्पीकर रिंगर का फॉल्ट जो आता है, आप उसको आसानी से ठीक कर सकते हैं। और इस वीडियो को मेरा कहना है कि लास्ट तक देखें, और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दें, ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। ये देखिए दोस्तों, इसने कहीं पे दिखवाया है, अब साइन करके रखा है अपना। तो स्पीकर को तो पहले ही चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्पीकर मेरा बज रहा है। तो स्पीकर चेक करने के लिए बजर रेंज पे रख लें। और इसको देखिए, ये बेल बीप कर रहा, मतलब स्पीकर मेरा ठीक है। स्पीकर ठीक है। ये देखिए दोस्तों, इसका जो ये देखिए, जो आप इसमें कुछ करना नहीं है, बस इसके स्पीकर को आप साफ़ कर दें, अच्छी तरीक़े से इसको साफ़ कर दें, क्योंकि इसका जो पर्दा होता है वही गंदा हो जाता है। इसको साफ़ कर दें। और ये जो पर्दा है, इसमें 2 पर्दे हैं, ये पर्दा को आप हटा दें। ये पर्दे को हटा दें। ये देखिए दोस्तों, ये जो जाली होता है, ये जो पर्दा होता है, ये गंदा हो जाने की वजह से ये स्पीकर में आपका साउंड नहीं आता है और ये झरझराने लगता है। तो बस देखते हैं ये करने के बाद मेरा स्पीकर कैसा काम करता है। ठीक है दोस्तों, इस जाली को
ऐसा बहुत बार होता है कि आप स्पीकर पे स्पीकर चेंज करे जा रहे हैं और रिंगर का आवाज़ वैसा ही है, फट रहा है। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, बस इसके पर्दे को साफ़ कर देना है, आपका फ़ोन ओके हो जाएगा। 100% सॉल्यूशन है दोस्तों। मैं बिना देखे ही बता सकता हूँ कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। ये देखिए, मैं इसको लगाता हूँ। मैं इसके पेच 2-4 पेच लगा देता हूँ ताकि स्पीकर का जो पिन है वो प्रॉपर इसमें कनेक्ट हो जाए। तो दोस्तों, आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाना ज़रूर ना भूलें। अब हम चेक करेंगे फ़ोन को कि मेरा फ़ोन का साउंड बढ़ा या फिर वैसा ही है। जब कभी आप ऐसा करें कि स्पीकर आप 2 बार 3 बार चेंज कर लिए हैं फिर भी वैसा ही साउंड आ रहा है, भरभरा रहा है, स्पीकर फट रहा है, तो आप कुछ नहीं, पर्दे को साफ़ कर दें, आपका फ़ोन ओके हो जाएगा। और ये देखिए दोस्तों, इस पर इतना डस्ट है, देखिए इतना डस्ट है कि इसकी वजह से प्रॉब्लम होता है। मैं गाना इसलिए नहीं बजा रहा दोस्तों कि गाना बजाने से वीडियो मेरा कॉपीराइट कंटेंट हो जाएगा, इसलिए मैं गाना नहीं बजा रहा हूँ। नहीं तो गाना बजाने से आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाता है कि एक्चुअल में इतना फट रहा था। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, अब इसका साउंड बढ़ गया है। ये देखिए, इसका साउंड बढ़ गया। ये देखिए, साउंड इसका पूरा बढ़ गया और फट भी नहीं रहा। ठीक है दोस्तों, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू।